देखो ये क्या हो गया है, ये हमारी सारी गाड़ियाँ आज पानी में डूब गई। लगता है कल बहुत ज़्यादा बारिश हुई है और ये सारी गाड़ियाँ देखो तो इतनी दूर दूर तक पानी है और ये पानी तो ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहा। और ये देखो हमारी सारी गाड़ियाँ यहाँ डूब गई। ओहो हो, इतनी सारी गाड़ियाँ और ये सब उल्टी हो गई, ख़राब हो जाएंगी हमारी सारी गाड़ियाँ यहाँ तो पे। देखो इतना सारा पानी है, ये तो पानी ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहा, इतना सारा पानी। ओहो हो, इन गाड़ियों को हम कैसे निकालें? चलो चलो इसको तो हम निकाल लेते हैं ऐसे। चलो तुम पानी से बाहर चलो, चलो चलो चलो। ये तो बड़ी गाड़ी है, चली जाएगी, लेकिन दूसरी गाड़ियों को कैसे निकालें हम पानी से बाहर? इसको निकालने के लिए हमें किसी को बुलाना पड़ेगा, लगता है बड़ी गाड़ी को बुलाना पड़ेगा। बड़ी गाड़ी को जाके हम लेके आते हैं। देखो हमारी बड़ी गाड़ी कहाँ है? अरे हमारी बड़ी गाड़ी यहाँ पे है, इसके ऊपर तो बहुत सारी गाड़ियाँ आ जाएंगी। इस गाड़ी को हम लेके चलते हैं। चलो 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 चलो, हमारी गाड़ियाँ ना पानी के अंदर डूब गई हैं, उनको निकालना है, जल्दी चलो तुम। इसके टायर बड़े बड़े हैं ना, ये यहाँ से घुस सकती है इसके अंदर। देखो पानी के अंदर हमारी गाड़ी चली गई और इसको कुछ भी नहीं हुआ, ये तो डूबती भी नहीं है, इतनी बड़ी है। ये तो आर्मी गाड़ी है, इतनी बड़ी हमारी गाड़ी। अरे हमारी गाड़ी तो पहुंचने वाली है, देखो ये तो पानी में इसके व्हील्स भी नहीं फंस रहे हैं और बहुत अच्छे से ये चल रही है पानी के अंदर। चलो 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 चलो, ये तो ज़्यादा पानी के अंदर भी जा सकती है और इसको तो कुछ भी नहीं होता। इसके पे हम सारी गाड़ियों को डाल देंगे और लेके आ जाएंगे हम। देखो हमारी गाड़ी आगे जा रही है और फंसने वाली भी नहीं है। देखो यहाँ तक पहुँच गई, कुछ भी नहीं हो रहा इसको, कुछ भी नहीं हो रहा। ये देखो हमारी गाड़ी तो यहाँ फंस गई लगता है। नहीं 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 फंसी, यहाँ से निकल गई हमारी गाड़ी। चलो जल्दी से, हमें दूसरों गाड़ियों को बचाना है यहाँ से। इतनी ज़्यादा पानी आ गई, इतनी बारिश हो गई। देखो हम पहुँच गए यहाँ पे। ये देखो बच्चों, हम पहुँच गए यहाँ पे और ये सारी गाड़ियाँ हैं, इनको हम इस बड़ी गाड़ी पे रख देते हैं। देखो इस गाड़ी पे सारी गाड़ियाँ आ जाएंगी हमारी, ये वाली भी गाड़ी हमारी है और ये भी यहाँ आ जाएगी, यहाँ पे आ जाएगी। अब हम इन गाड़ियों को भी डाल देते हैं यहाँ पे। देखो ये सारी गाड़ियाँ इस गाड़ी के ऊपर आ जाती हैं यहाँ पे। अब ये वाली गाड़ी भी है, देखो इसको भी हम यहाँ पे लगा देते हैं और इस गाड़ी को भी। अरे रे रे, कितनी बुरी तरह इसमें पानी फंस गया, देखो बहुत सारा पानी इसके अंदर घुस गया है। इसको भी हम ऊपर डाल देते हैं, यहाँ पे हमने लगा दी। अब इन छोटी गाड़ियों को भी हम यहाँ पे लगा देते हैं। यहाँ पे उठा के हम सारी गाड़ियों को यहाँ पे रख देते हैं। ये एक साथ में कितनी सारी गाड़ियों को ले जा सकता है। इस गाड़ी को भी हम यहाँ पे अच्छे से लगा देते हैं और छोटी छोटी गाड़ियों को भी हम इसके ऊपर रख सकते हैं। देखो अरे अरे, ये पानी में भी घुस गया पूरा। चलो चलो इसको साफ़ कर लेते हैं पहले, अच्छे से मिट्टी भी लग गई है इसके अंदर और इसको हम यहाँ पे रख देते हैं। अब पहले हम इन गाड़ी को छोड़ के आते हैं जल्दी से, बहुत सारी गाड़ियाँ हो गई ना यहाँ पे। इन गाड़ियों को हम बाहर रख के आते हैं, फिर दूसरी गाड़ियों को ले जाएंगे। चलो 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 चलो, इनको बाहर छोड़ के आ जाओ, इनको पानी से बाहर लेके आ जाओ जल्दी से। अरे वाह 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 वाह, यहाँ पे आ गया। अब यहाँ पानी नहीं है ना, यहाँ पे हम सारी गाड़ियों को रख देते हैं। चलो चलो जल्दी निकलो तुम पानी से बाहर, जल्दी आओ तुम, यहाँ रख दो। ये धीरे धीरे यहाँ पे सूख जाएंगी सारी गाड़ियाँ और तुम्हारा काम अभी और भी है, जल्दी चलो। इतनी बड़ी का तो यही फ़ायदा होता है गाड़ी का, ये सारे काम एक साथ इतने अच्छे से करते हैं। और ये देखो ये पानी की तरफ जा रहा है, यहाँ पे बहुत सारी पानी है और पानी से हम इसको लेके निकाल रहे हैं यहाँ से। चलो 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 हम गाड़ियों के पास। अरे यहाँ भी बहुत सारी गाड़ियाँ, देखो अभी तक फंसी हुई है ये गाड़ियाँ, इनको निकालना पड़ेगा यहाँ पानी से। देखो पानी से अभी इनको हम निकालते हैं सारी गाड़ियों को। इस गाड़ी को तो देखो ये तो बिल्कुल उल्टी हो गई है, इसको हम पहले इस पे रख देते हैं जल्दी से। और यहाँ भी एक गाड़ी है, इसको भी हम निकाल देते हैं पानी से साफ़ करके, यहाँ पे रख देते हैं। और इतनी सारी गाड़ियाँ हो हमारी सारी गाड़ियाँ कहीं ख़राब ना हो जाए, इनको जल्दी से हम घर पे ले चलते हैं पहले। अरे देखो ये भी है, इसको हम यहाँ पे लगा देते हैं। इतनी सारी गाड़ियाँ हमारी है ना, सब ख़राब हो जाएंगी, इनको हम बड़ी गाड़ी के ऊपर रख देते हैं। चलो चलो चलो, देखो दोस्तों हमने सारी गाड़ी का रेस्क्यू कर लिया है, इतनी सारी गाड़ियाँ हमारी हो गई। और ये बड़ा गाड़ी तो हमारे बहुत काम आया, इस आर्मी गाड़ी के ऊपर तो हमने सारी गाड़ियाँ लगा दी हैं। देखो और कितना पानी है, आज तो इतनी बारिश हुई है कि हमारी सारी गाड़ियाँ इसके अंदर हो गई। अब देखो हमारी गाड़ी यहाँ से चलेगी और इसको बाहर ले जाना है यहाँ से। देखो चलो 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 चलो, बिल्कुल नहीं गिरती है, चाहे कितनी तेज़ स्पीड इसको चला लो, कोई हमारी गाड़ी नहीं गिर रही यहाँ से। देखो हम बाहर आ गए पानी से, बाहर आके हम आ रहे हैं यहाँ पे अपनी जगह पे। देखो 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 देखो, यहाँ पे हमारी गाड़ी बच गई और बच गया। अब इन सारी गाड़ियों को हम यहाँ से निकाल लेते हैं ताकि ये सूख जाएगा धीरे धीरे। इतना सारा गाड़ी हमारे, देखो इतनी सारी गाड़ियों को हम बचा के लाए हैं। अरे बच्चों देखो हमारी ये दो गाड़ियाँ हैं यहाँ पे अभी फंसी हुई हैं, ये ना लगता है ब्रिज के ऊपर फंस गई है, इनको ना उतारना पड़ेगा यहाँ से। लेकिन ये कोई हमारे पास तो गाड़ी है नहीं, वो कैसे उतारेंगे? चलो कोई बात नहीं, देखते हैं हम ये गाड़ियाँ कहाँ जाती हैं। ये देखो कितनी स्पीड से गाड़ियाँ जा रही हैं
और जाके पता नहीं कब जाएंगी ये गाड़ी। लेकिन नीचे देखो इतनी सारी पानी है यहाँ पे, और ये ब्रिज के ऊपर चल रही है गाड़ियाँ। और ये जाते जाते अरे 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 एक्सीडेंट हो गया हमारी गाड़ी का, ये पानी के अंदर गिर गया। हो ये गाड़ी पानी। और देखो इसका ड्राइवर इसको कहाँ ले जा रहा है, देखो तो ये भी सीधे सीधे जा रहा है यहाँ से। और ये भी शायद लगता है पानी के अंदर ही गिरेगा, क्योंकि आगे तो रास्ता इसको मिल नहीं रहा है। और लगता है इसका पेट्रोल भी ख़त्म हो गया है, नीचे गिरेगा ये लगता है। देखना भी दोस्तों कहीं ये भी ना गिर जाए। ओहो ये भी गिर गया, देखो दो गाड़ियाँ यहाँ नीचे गिर गई हैं। इतना पानी है यहाँ पे, देखो इतना सारा पानी भरा है, इसको बचाना पड़ेगा यहाँ से। अब ये ट्रॉली गाड़ी आ गई देखो, और उन गाड़ियों को बचाने के लिए हम इस ट्रॉली गाड़ी को लेके आ रहे हैं। इस ट्रॉली गाड़ी में डाल के हम उन गाड़ियों को बचाएंगे। अरे अरे ये गाड़ियाँ तो इस तरफ है, चलो चलो गाड़ी इस तरफ जाओ तुम, बहुत पानी है आज तो इन पानी में हम इस गाड़ी को डाल देंगे यहाँ से निकाल के। देखो ये बड़ी गाड़ी भी इसके अंदर आ गई, और ये छोटी वाली गाड़ी को भी हम इसके अंदर डाल देते हैं। इन दोनों गाड़ियों को हमने डाल दिया, और अब हम इसको लेके चलते हैं वापस, इसको पानी से बाहर निकालते हैं, नहीं तो ये सारी गाड़ियाँ ख़राब हो जाएंगी। देखो देखो इसको बाहर निकाला हमने, और पानी के अंदर कैसे जा रही है ये, देखो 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 देखो, तो बहुत दूर जाना है। अरे यहाँ पे फिर से पानी बढ़ गया, यहाँ बहुत सारा पानी है। और ये देखो इतना सारा पानी है, इसके अंदर हम पानी से बाहर निकाल रहे हैं इसको। चलो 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 जल्दी चलो जल्दी चलो, कहीं फंस ना जाए हमारी गाड़ी। यहाँ पे हम उतर नहीं सकते ना, यहाँ ज़्यादा पानी है, पानी से बाहर निकालना पड़ेगा इसको। ये गाड़ी तो बहुत ही तेज़ चल रही है यहाँ से, देखो हम इसको यहाँ से बाहर निकाल लेंगे। आ जाओ आ जाओ आ जाओ जल्दी आ जाओ जल्दी आ जाओ। वो इतना सारा पानी इतना सारा पानी इतना सारा पानी है यहाँ पे। आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ बाहर आ जाओ बाहर आ जाओ। देखो हम बाहर आ गए, और हमने सारी गाड़ियों को बचा लिया।